तो गाइस आज हम फिर से ट्राई करने वाले इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम के कुछ ऐसे चीट कोड जो कि आप लोगों ने मुझे कमेंट करके दिए थे। एंड गाइस एक चीट कोड से तो आर्मी जीप भी स्पॉन हो जाता है, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। तो सबसे पहले बाइक का कहना है 0002 से डिफेंडर आएगी। यहाँ पे मैं कोड डायल कर देता हूँ और भाई यहाँ पे तो सच में डिफेंडर स्पॉन हो चुकी है, यानी कि ये चीट कोड एकदम रियल है। अगला बाइक का कहना है 606 फायर ट्रक का है। यहाँ पे मैं कोड डायल कर दिया हूँ और भाई यहाँ पे तो सच में फायर ट्रक भी स्पॉन हो चुका है, यानी कि ये चीट कोड भी एकदम रियल है। अगला चीट कोड ट्राई करने से पहले अगर आप भी इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम खेलते तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड अगर आपको भी कोई चीट कोड पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम उसको अगली वीडियो में ट्राई करेंगे। अगला बाइक का कहना है 9326 आर्मी जीप का। यहाँ पे मैं कोड डायल कर दिया हूं, बट यहाँ पर तो आर्मी जीप स्पॉन नहीं हुआ, यानी कि ये चीट